दोस्तों, बुज़ुर्गों ने कहा है कि ज़िंदगी के लिए तजर्बा बहुत ज़रूरी है, लेकिन ज़ाहिर है तजर्बा के लिए कुछ वक्त चाहिए। वो सुना रहे थे, उनके अपने जज्बात थे, उसकी मैं कद्र करता हूँ। मुझे एक शेर याद आ रहा था, इसमें आपको लुत्फ़ आएगा कि नए दीवानों को देखें तो खुशी होती है, नए दीवानों को देखें तो खुशी होती है, हम भी ऐसे ही थे जब आए थे वीराने में। तो बहरहाल ये शायरी जो है ये दीवानगी का रास्ता है, और इस रास्ते को अगर आपने चुना है तो इसमें कांटे बहुत आएंगे, उसको साफ़ करना पड़ेगा। बहरहाल आइए, शायरी दुनिया की मादरी ज़बान है। इंसान कोई ज़बान समझे या न समझे, लेकिन कविता और शायरी की ज़बान ज़रूर समझता है, इसलिए कि इसका ताल्लुक़ दिल से हुआ करता है। मगर इस ज़माने में जब दुनिया बहुत सिमट गई है, शायरी के लिए दिल के अलावा दिमाग की भी ज़रूरत है, आँखें खुली रखने की ज़रूरत है। तब जा कर के हम शायरी के साथ, कविता के साथ इंसाफ कर सकेंगे। इसलिए कि अगर दिल धड़कता है तो दिमाग भी कुछ कहता है। दोनों का सामंजस्य, दोनों का इम्तिज़ाज ज़िंदगी के लिए भी ज़रूरी है और शायरी के लिए भी। मैं गज़ल के माहौल में ला रहा हूँ आपको मासूम गाज़ियाबादी, बहुत अच्छे शायर हैं। मैं जिसे ओढ़ता बिछाता हूँ वो गज़ल आपको सुनाता हूँ। उन्होंने जो कुछ ज़िंदगी में देखा, सुना, समझा है, उसे शायरी बनाते हैं। आइए मासूम भाई। आप सभी को प्रणाम करता हूँ और इस महफ़िल के आयोजक, ब्रज कला केंद्र के तमाम मेंबरान, मैं उनके कदमों में दो शेर रखता हूँ कि जो ख़ैमों में बटे लोगों के दिल भी जोड़ देते हैं, जो ख़ैमों में बटे लोगों के दिल भी जोड़ देते हैं, हकीकत में फ़रिश्तों को भी पीछे छोड़ देते हैं। हकीकत में फ़रिश्तों को भी पीछे छोड़ देते हैं। अगर गुस्से में हो बच्चे तो खुश करके सुला देना, अगर गुस्से में हो बच्चे तो खुश करके सुला देना, चिरागों को कई नादान जलता छोड़ देते हैं। और दोस्तों, मैं दो शेर संस्था के नाम कि अच्छी अच्छी ही बातें मिलेंगी, खूबसूरत नज़ारे मिलेंगे, अच्छी अच्छी ही बातें मिलेंगी, खूबसूरत नज़ारे मिलेंगे, एक जगह हिंदी उर्दू के तुमको जब कभी दो दुलारे मिलेंगे, एक जगह हिंदी उर्दू के तुमको जब कभी दो दुलारे मिलेंगे। और ये शेर संस्था के नाम के अहले तंजीम भी गौर कर लें, शाखें पेड़ों से क्यों फूटती हैं। अहले तंजीम भी गौर कर लें, शाखें पेड़ों से क्यों फूटती हैं। उनको मालूम है कुछ परिंदे हमको कल बेसहारे मिलेंगे, उनको मालूम है कुछ परिंदे हमको कल बेसहारे मिलेंगे। और ये आखिरी शेर कि वो बच्चे जो विदेश चले जाते हैं, हालांकि तमाम तैयारियां हम करते हैं, तमाम खुशी होती है जब वो विदेश जाते हैं, लेकिन एक दर्द भी होता है कि भूलना मत है मासूम बच्चों, आशियाने से जा तो रहे हो। भूलना मत है मासूम बच्चों, आशियाने से जा तो रहे हो। वापसी के लिए लम्हा लम्हा मुंतज़िर हम तुम्हारे मिलेंगे, वापसी के लिए लम्हा लम्हा मुंतज़िर हम तुम्हारे मिलेंगे। और दोस्तों, दो शेर और उसके बाद गज़ल कि बुनी थी बुनने वाले ने तो एक ही रंग की चादर, बुनी थी बुनने वाले ने तो एक ही रंग की चादर, उसे रंगों में एक रंगरेज ने तकसीम कर डाला। बुनी थी बुनने वाले ने तो एक ही रंग की चादर, उसे रंगों में एक रंगरेज ने तकसीम कर डाला। किसी पे लिख दिया हिंदू, किसी पे लिख दिया मुस्लिम, हमें ये किस सितम आमेज ने तकसीम कर डाला। और गज़ल का मतलब पेश कर रहा हूँ साहब। न दरबानों को नींद आई, न सुल्तानों को नींद आई,
न दरबानों को नींद आई, न सुल्तानों को नींद आई, सुकून से आई तो बस पाक दामानों को नींद आई। सुकून से न दरबानों को नींद आई, न सुल्तानों को नींद आई, सुकून से आई तो बस पाक दामानों को नींद आई। और शेर देखें साहब, मेरे अपने तो थोड़ी देर रोकर सो गए साहिब, मेरे अपने तो थोड़ी देर रोकर सो गए साहिब, सुना ये है मेरे गम में न बेगानों को नींद आई, सुना ये है मेरे गम में न बेगानों को नींद आई। वो कैसी रात थी, बरकत का सब सामान था, लेकिन वो कैसी रात थी, बरकत का सब सामान था, लेकिन न घर वालों को नींद आई, न मेहमानों को नींद आई, न घर वालों को नींद आई, न मेहमानों को नींद आई। मोहब्बत बांट कर तस्कीन मिलती हो तो मिलती हो, मोहब्बत बांट कर तस्कीन मिलती हो तो मिलती हो, अदावत में गरीबों को न धनवानों को नींद आई, अदावत में गरीबों को न धनवानों को नींद आई। और साहब ये शेर देख ले, ज़माने में वो पस मंज़र बीन आँखों ने देखे हैं, ज़माने में वो पस मंज़र बीन आँखों ने देखे हैं, कि जब इंसानियत रोई तो हैवानों को नींद आई, कि जब इंसानियत रोई तो हैवानों को नींद आई। चमन लुटने का ही एक गम नहीं, इसका भी सदमा है, चमन लुटने का ही एक गम नहीं, इसका भी सदमा है, कि इन हालात में कैसे निगहबानों को नींद आई, कि इन हालात में कैसे निगहबानों को नींद आई। किसी मासूम का बस मैं कदे में पाँव रखना था, किसी मासूम का बस मैं कदे में पाँव रखना था, न सागर को न साकी को न पैमानों को नींद